सत श्री अकाल, जय श्री राम। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। हूँ आपके साथ नरेंद्र कुमार। जैसे कि अभी की बात करें हम इस टाइम हम बैरसपुर पावर स्टेशन जो डैम आता है उसमें हम वहाँ पे तीनों ही जो भी आपको सामने सब तौर पर दिखाई दे रहा है जितने भी जो वो मेरे सारे के सारे जो वो बचपन के फ्रेंड है। इसका नाम है कपिल और ये हेलो क्लासमेट है ये, और मेरा ये लाइक करो, फॉलो करो, शेयर करो। तो देख मेरे भाई के चैनल को तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हो आप जो यहाँ पे नदी आती है। नदी के साथ साथ जो वो यहाँ पे हम जितने भी गरीब घर के या अमीर घर के लोग हैं इस रेत को अपने घर को जो भी बड़ी बड़ी अमीर बंदों की बिल्डिंग बनी है एंड मकान बने हैं इसकी सहायता से जो वो रेत को इसको जो लेंटर होता है प्लस्तर होता है इसको इस रेत का इस्तेमाल होता है। तो ये है बुधिया, ये भी मेरे बचपन का फ्रेंड है तो आप ये जो ये इतनी गहरे पानी में रेत को बेलते के साथ भर के अपने एग्रीकल्चर के ऊपर कैसे जा रहे हैं, ये बहुत ही गरीब बंदे हैं। तो मैं सभी लोगों से मैं ये अपील करता हूँ और करता हूँ कि जब वो सभी फंडों की हेल्प करें, क्योंकि तस्वीरों के माध्यम से आप जो बेलचा उठा के और ट्रॉली में भर के इनका बुरा ही हाल है। बेलचा मार मार के हाँ एक बाबू के नाम से भी चलाते हैं, क्योंकि जो वो इसके पास जो वो अपना एग्रीकल्चर है। तो यहाँ पे अगर एग्रीकल्चर की बात की जाएगा, यहाँ पे एग्रीकल्चर किसान तीन है। एक है आजकल जो जो वो 745 है ये है जो हमारे बुधिया इसको प्यार से हम बिन्नू बोलते हैं। और ये है हमारे नाजू भाई उसाज का जो कि युवराज 935। आज शाम को मैं सभी जो भी एग्रीकल्चर के बाबू है मैं शाम को मैं इनसे दाम एंड भेड़ बकरी की है इनके साथ मैं आज बांट लूँगा। इस टाइम जो मिंजर का मेला है आज कम से कम तीसरा दिन है ये। आज ये शाम को मिंजर मेले में जाते हैं, खूब इंजॉय करते हैं और वापस छोड़ के यही काम करते हैं। तस्वीर में आपको साफ तौर पर दिख रहा है कि इसको जितने भी अमीर घर के लोग हो इस रेत का इस्तेमाल करते हैं। बड़े बड़े महानुभाव लोग हो गए, बड़े बड़े करोड़पति हो गए, इस रेत को इस्तेमाल करते हैं अपने घर के लिए। लेंटर हो गया, प्लस्तर हो गया, टाइला मार्बल हो गया। अगर ये रेत ना हो तो हर घर बिल्कुल ही बर्बाद भी हो सकते हैं। आज से कम से कम 40-45 साल पहले की बात है ये, जब रेत नहीं वो करता था, सीमेंट नहीं वो करता था, इसके साथ बजरी नहीं, तो लोग ऐसा करते थे कि बस अपने घर को जो वो पहले पत्थर के साथ जो मिस्त्री होते हैं उसको गिनना, ऊपर गिनने के बाद जो ऊपर उन्होंने जो हमारी भारत की मिट्टी है, लाल मिट्टी है, उसमें जो वो लैंड लग जाएगा वो जगह उसको डालते थे। जब बरसात के मौसम या ठंड के मौसम में जब जो बारिश होती थी, बारिश होने के चलते जो वो उनके घर के अंदर बहुत ज़्यादा जो वो हर आए दिन पानी घुस आता था, क्योंकि उसको हम पहाड़ी भाषा में बोलते हैं चोड़े कि भाई चोड़े लाते बोलता है, उसको हम चोड़े बोलते हैं पहाड़ी भाषा में। तो आजकल जो टेक्नोलॉजी जो वो इतने फास्ट जो कि जो वो सीमेंट भी आ गया, रेत भी आ गया, जो आज से 35-40 साल पहले यहाँ पे सड़क नहीं हुआ करती थी, सड़क का निर्माण कार्य भी हो गया। इसके साथ जो इन्होंने जो वो बड़े बड़े हाईवे डाली, हाईवे के साथ एलपीआ एग्रीकल्चर हो गए, इस तरह कारें बाइकें होगी, जो जितने भी तरह के स्थानीय लोग हैं उनके पास जो वो हर गाड़ियाँ हैं। और ये खुद भी बेचारे बेच करते हैं, बेलचा मार मार के और इसके साथ जब वो
चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना और शेयर